गुड मॉर्निंग एवरीवन। ऊजी अपडेट्स में आपका स्वागत है। आज मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा कफ़ हो गया है और उस कफ़ के लिए एक होम रेमेडी जिससे मेरे बच्चे हमेशा ठीक हो जाते हैं। ये मेरी बेटी है फ़िज़ा, जिसको काफ़ी कफ़ हो गया है, बहुत ज़्यादा हैरेसमेंट हो रहा है कफ़ से, और इसलिए हम एक होम रेमेडी जो हमेशा बनाते हैं अपने बच्चों के लिए आपसे शेयर करना चाहते हैं। देखिए, ये हनी है और ये है ब्लैक पेपर, अभी आपको खोल के दिखाएंगे। ये है अदरक के कुछ टुकड़े, अदरक जिसको हम लोग जिंजर बोलते हैं, हनी, जिंजर, ब्लैक पेपर, और साथ में है ये देखिए, ये हल्दी है, कच्ची हल्दी जिसको हम लोग कहते हैं। ये घर का नुस्खा है जिसमें जो है देखिए, अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा डाबर हनी, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा, क्योंकि मुझे भी सर्दी एक्चुअली हो गई है, तो थोड़ा सा ज़्यादा क्वांटिटी बनाने जा रहे हैं हम इसको। और ये रहा ब्लैक पेपर। वाह, बच्चों को ये काफ़ी पसंद भी आता है, तो ऐसा नहीं कि वो मुंह बना के कुछ पीते हैं, दे एक्चुअली लाइक्ड इट। और ये जिंजर फॉर कफ एंड कोल्ड, और ये हल्दी, थोड़ी सी हल्दी इसमें जाएगी। ये देखिए, आपको मेरे बच्चे की खांसने की आवाज़ आ रही होगी, तो आप उसको इससे जो है प्रॉपरली कुछ इस तरह से आपको करना है, जिससे ये जो है ये पेस्ट में कन्वर्ट हो जाता है। अगर आप इसको प्रॉपर करेंगे ये देखिए, कुछ इस तरह का हुआ है। अब साथ में थोड़ा सा नींबू डालेंगे। नींबू एक्चुअली सब सोचते हैं कि ठंडा लगेगा, नहीं, पर ये है विटामिन सी, और नींबू डालने से अच्छा है क्योंकि विटामिन सी जो है ना, वो कफ एंड कोल्ड से फाइट करता है। लेमन, आई एम गोइंग टू ऐड लेमन, इसमें थोड़ा सा नींबू, थोड़ा सा हाफ डाला है हमने, ठीक है। फिर इसको थोड़ा सा देखिए कितना प्रॉपर मैश हो रहा है, ये देख रहे हैं आप इसको, ये पूरा देखिए, इसको थोड़ा सा और करना है मैश। ये देखिए ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। ये थोड़ा सा और भी इसको ग्राइंड करना है। ये देखिए, ये मेरी दूसरी बेटी जहरा, और रूम की हालत अभी बुरी हो रही क्योंकि अभी जस्ट मॉर्निंग हुई है हम लोग की, और हमने मॉर्निंग में क्योंकि कफ़िंग हो रहा था इसलिए सिरप बनाना शुरू कर दिया हमने। मुझे भी कफ़िंग हो रहा है काफ़ी ज़्यादा। ये हमारा सिरप रेडी है। देखिए, बच्चों के लिए बहुत फ़ायदेमंद टिप्स है ये, अगर आप यूटिलाइज़ के थोड़ा सा इसको स्ट्रेन कर लीजिए, और अगर पूरा देंगे बच्चे पी लेते तो बहुत ही अच्छा है। देखिए, मेरी बेटी इसको पीने जा रही है, बहुत शौक से बच्चे पीते हैं इसको। ये देखिए, कैसा है फ़िज़ा, हाउ इज़ इट? बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। बच्चों को थोड़ा सा मतलब लगता है, हालांकि उसका फेवरेट है, बट देखिए कॉफिंग कितना है इसको। तो अगर आप ये सिरप बना के रेगुलर बेसिस पे बच्चों को देंगे डाबर हनी के साथ, तो फिर बहुत अच्छा होगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। आप ये सिरप ज़रूर बनाइए, अपने बच्चों को दीजिए, और ऊजी अपडेट्स को देखते रहिए मेरे बच्चों के साथ। थैंक यू। फिज़ा से थैंक यू। थैंक यू। थैंक यू बोलो। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब बोल दो। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। ये बाय बाय, से बाय। बाय।